अगर आप खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो फिर आप ये ट्रिक आजमा सकते हैं। इसके लिए आपको सीधा सा विक्स लेना है और विक्स को स्टीम नहीं, अगर आपको लगातार खांसी आ रही है, आप उसकी वजह से सो नहीं पा रहे हैं, तो इसको आपको तलवे में लगाना है। आपके जो तलवा होता है पैर का, उस पर लगाना है और सॉक्स पहनकर सो जाना है। ऐसा करने से आपकी जो खांसी है वो बंद हो जाती है और इस प्रोसेस को आपको रात भर रखनी है। जब आप सुबह उठेंगे तो जो आपकी खांसी है उससे आपको काफ़ी आराम मिल जाएगा।